ये ब्लोर की गंदगी देखो कितना है, गंदगी पूरा डस्ट देखो, कितना सारा डस्ट आ रहा है। गंदगी देखो, कितनी सारी गंदगी आ रही है इतना फेशियल देने के बाद भी। अब क्लीन होने के बाद पूरा वीडियो देखो, ये कांच वजन हो गया पूरा, अब दिख रहा है पूरा नया की तरह। कैसा लगा भाई वो वीडियो?